بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه وبارك وسلم تسليما اما بعد یہ حدیث شریف آپ کو حل کرنے کے لیے تو نہیں دی لیکن میں تھوڑی حل کر لیتا ہوں اس کے بعد آگے کیا آپ حل کر لینا اس کو وعن ابی زید ابو زید سے منقول ہے ابو زید کون ہے اسامہ ابن زید بار بار بتلا چکا ہوں کہ جب دو چیزیں ہوں ان کا مصداق ایک بیٹھتا ہو تو پہلا مبدل منہ بنتا ہے دوسرا بدل بنتا ہے تو ابو زید مبدل منہ اسامہ ابن زید بدل ہے اور بن ہمیشہ صفت بنتا ہے پہلے کی حارثتی مولا اسامہ بن زید اچھا یہاں پر ایک بات یہ سمجھے جو ابھی ایک سوال بھی کیا تھا آپ نے کہ ابو زید مبدل منہ ہے اور اسامہ بدل ہے مبدل منہ بدل کا اعراب ایک ہوتا ہے تو ابو زید تو مجرور ہے ان کی وجہ سے تو اسامہ بھی مجرور ہونا چاہیے آپ کو پڑھنا چاہیے تھا اسامتن لیکن میں پڑھ رہا ہوں اسامتا کیوں اس لیے کہ غیر منصرف ہے اور غیر منصرف کی حالت جری فتح کے ساتھ ہوتی ہے تو ہے یہ مجرور ہی لیکن فتح پڑھا جائے گا کیونکہ غیر منصرف ہے نمبر ایک نام ہونے کی وجہ سے اور نمبر دو مؤنس ہونے کی وجہ سے اس سے آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ مؤنس ہونا لفظی اعتبار سے ہے کیونکہ اسامہ تو نام ہے لڑکے کا اور آپ کہہ رہے ہیں مؤنس ہے نظر کمزور ہو گئی کیا تو اس کا جواب یہ ہے کہ نہیں نظر نہیں کمزور ہی ہمیں نحو کا قاعدہ معلوم ہے کہ نحوی لفظوں کا اعتبار کرتے ہیں تو اس وجہ سے اسامہ مؤنس ہی مانا جائے گا اور نمبر دو یہ علم ہے تو یہ بھی مجرور اچھا بن پر آپ کیا پڑھیں گے بنا پڑھیں کیونکہ بن صفت بننا ہے اسامہ کی اسامہ مفتوح ہے کیا پڑھا جائے گا بن پر سب بتائیں چیٹ کے ذریعے سے بتائیں ورنہ تو ایک دوسرے کو پتہ لگ جائے گا نا میں کہہ رہا ہوں چیٹ کے ذریعے سے بتائیں فتح پڑھا جائے گا زیر ہاں کسرہ پڑھا جائے گا اچھا یہ بھی سن لیجئے زبر زیر پیش آپ جو کرتے ہیں میں بھی زبر زیر پیش کرتا ہوں لیکن اس کا قاعدہ یہ ہے کہ اگر معرب کا اعراب ہوتا ہے تو اس کو کہتے ہیں رفع نصب جر مرفوعات منصوبات مجرورات جب آپ نے ہدایت النحو پڑھی ہوگی کافیہ پڑھی ہوگی تو اس میں کیا آتے ہیں الاسم علی ثلاثۃ اقسام المرفوعات والمنصوبات والمجرورات تو رفع نصب جر یہ بولا جاتا ہے مورب میں اور ضمہ فتحہ کسرہ مضموم مفتو مقصور یہ بولا جاتا ہے مبنی میں ٹھیک ہے اور زبر زیر پیش یہ تو ہماری اردو ہے یہ تو عربی ہے ہی نہیں یہ ویسے ہی بتلا دیا کوئی بات نہیں میں نے ایک مرتبہ یہاں پر بول دیا میں نے اس کو کلیمہ بول دیا اور اس کو بولنا چاہیے تھا لفظ سین جیسے ایک کلیمہ ہے میں نے یہ کہہ دیا حالانکہ لفظ ہے تو ایک مستورہ نے ہماری ویڈیو سنی اور ہماری غلطی نکالی میں نے کہا ٹھیک ہے چلیے تو وہاں نبی زید اسامہ بن نون کے نیچے زیر آئے گا میں اصل میں ان باتوں کا زیادہ خیال نہیں رکھتا اس وجہ سے میں نے یہ واقعہ بھی سنایا اسی وجہ سے میں نے یہ بات بھی بتلائی آپ کو جہاں اثر ہوتا ہے کچھ وہاں میں خیال رکھتا ہوں
तो इब्न ज़ैदीन ये सिफत है, उसामा भी मजरूर है, गो जाहिर में उस पर ज़बर आ रहा है, इस वजह से इब्न ज़ैद मजरूर ही पढ़ा जाएगा। हारिसा तीता ता, ता क्यों अलमे और मोनस, आज तो टाइम बहुत हो गया है। उसामा इब्न ज़ैद, ज़ैद इब्न हारिसा, मुझे तो लगता है यहाँ पर बिन छूट गया। उसामा जो जैद के बेटे हैं, जैद हारिसा के बेटे हैं, सही तो ये है ना। अल्लाहु ताला आलम। बिन हारिसा या हारिसा के बेटे हैं, ज़ैदी बिनी हारिसता। और ये कौन है? मौला रसूलिल्लाह। मौला रसूलिल्लाह, मौला कहते हैं उस गुलाम को जिसको आज़ाद कर दिया गया। मौला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जैद जो है वो अल्लाह के रसूल के आज़ाद करदा गुलाम है। वहिब्बिही, हिब हुब हब कुछ भी पढ़ सकते हैं आप, लेकिन जब आप लुगत देखेंगे तो देखेंगे हिब के माने महबूब, और अल्लाह के महबूब हैं उसामा। वबनी हिब्बिही, और अल्लाह के महबूब, अल्लाह के रसूल के महबूब के बेटे हैं। जैद भी अल्लाह के अल्लाह के रसूल के महबूब, उसामा भी महबूब। तो उसामा खुद भी महबूब हुए और जैद के बेटे हुए, तो महबूब के बेटे भी हो गए। तो ये सब मौला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये भी सिफत है उसामा की। हिब भी सिफत है। ये तो सब मातूफ मातूफ अलैह बनेंगे, मौला रसूलिल्लाह मातूफ, हिब मातूफ अलैह, हिब मातूफ, इब्न हिब भी ऑल्सो मातूफ। मौला रसूलिल्लाह, आज पता नहीं क्या हो रहा है। मौला रसूलिल्लाह मातूफ अलैह, और दोनों मातूफ से मिलकर उसामा की सिफत। चलिए, बहुत लंबी तरकीब हो गई। काला फरमाते हैं, अरसल तो बिनतन नबी, अगर आप ये पढ़ दें एकदम तो क्या तर्जमा होगा? मैंने भेजा अल्लाह के नबी की बेटी को। चलो देखते हैं सही है नहीं। मैंने अल्लाह के नबी की बेटी को भेजा, इन्ना बनी के मेरा बेटा, कदी तुदिर उहतुदिर, इंतकाल का वक्त उसका करीब आ गया। अब ये कुछ सही बैठता है कि जैद उसामा कहें कि मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी को भेजा कि मेरा बेटा के मौत आ रही है? कुछ बैठता नहीं है। मतलब इसका मतलब अरसल तो गलत पढ़ा। अब हम इसको ता को अरसलता पढ़ेंगे, तूने भेजा, तो किससे बात हो रही? कोई भी नहीं आया यहाँ तो सामने। अरसलती तू, एक औरत ने भेजा, कोई है ही नहीं सामने, बात किससे करेंगे आप? अरसलत उसने भेजा, और बिनतुन नबी उसका फाइल बने। हाँ, कि अल्लाह के नबी की बेटी ने भेजा कि मेरे बेटा का वक्त करीब आ गया है, चुनाचे हमारे पास आ जाइए। ये लगता है तर्जमा हाँ कि सही है, अरसलत है तो वाहिद मुअन्नस गाइब। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी ने भेजा, क्या कहलाकर? इन्नबनी, मेरा बेटा, इब्न मुजाफ या मुजाफ इलैह, मेरा बेटा। इहतदरा, ये बाब इफ्तियाल से है, लेकिन जब आप इसको लुगत में देखेंगे तो आपको मालूम होगा कि ये मजहूल इस्तेमाल होता है। उहतुदिरा, अगर किसी को बहुत मुश्किल लगती है ना लुगत देखनी, तो आप अरबी किताब, एराब वाली किताब देख लिया करें। क्या करें, जब आदमी की हिम्मत टूटती है तो फिर आसान आसान रास्ते दिखाने पड़ते हैं। उहतुदिरा, मेरे बेटे का इंतकाल का वक्त करीब आ गया। इहतदरा यहतदिरु, उहतुदिरा बोला जाता है उसके लिए जिसके इंतकाल का वक्त करीब आ गया हो। उहतुदिरा, मेरे बेटे के इंतकाल का वक्त करीब आ गया है। फशहदना, तो हमारे पास आ जाइए। शहीदा यशहदु के माने होते हैं हाजिर होना। एक तो तर्जमा उसका होता है गवाही देना, और दूसरा तर्जमा होता है हाजिर होना। तो यहाँ गवाही के तो कोई बात समझ में नहीं आती कि गवाही दीजिए हमको।
फशहदना हमारे पास हाजिर हो जाइए। फशहद अमर है और ना मकूल भी है, ए अल्लाह के रसूल आप हाजिर हो जाइए ना हमारे पास। फअरसला तो भेजा, किसने भेजा? अब आप खुद समझ सकते हैं कि अल्लाह की बेटी, मेरे जहाँ तक याद पड़ता है कि हज़रत ज़ैनब है, अल्लाह ताला आलम। तो अल्लाह के नबी की बेटी ने जब भेजा तो जवाब अल्लाह के रसूल देंगे, फअरसला रसूलुल्लाह, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भेजा। ये अरबों का तरीका है, बस वो अरसला इस्तेमाल करते हैं, हालांकि इसके अंदर छुपा हुआ होता है अरसला आहदन, किसी को भेजा, कोई आदमी था उसको भेजा, ऐसा नहीं है बस भेजा, क्या भेजा, किसी को भेजा, और क्या कहलाकर भेजा, युकरी उस सलामा, कि वो सलाम कहलवा रहे हैं। एक तो होता है करा यकराऊ, सलाम पढ़ना, तो वहां तो आप कहें मिसाल के तौर पर आप कहें मैंने सलाम किया, तो आप कह सकते हैं करातु सलाम, अगरचे सल्लम तो सही तरीका है अरबी का। और एक है किसी को सलाम कहलवाना, तो उसके लिए अकरा युकरिउ सलाम पढ़वाना, यानी मेरा सलाम वहाँ पढ़ देना जाकर, युकरिउ सलामा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलाम पढ़वा रहे हैं, यानी सलाम कहलवा रहे हैं। अब आप खुद समझ जाएंगे किसको कहलवा रहे हैं, बेटी को, अई अलैहा, उस बेटी को सलाम कहलवा रहे हैं। मैं आज इस तरीके से हल हल करके दिखा रहा हूँ, शायद आप भी इसी तरह हल करते हों, और अगर इस तरह ना करते हों तो थोड़ा समझ लीजिए कि किस तरह हल करनी चाहिए। यह है कि मैं तो एकदम, अल्लाह का शुक्र है और अल्लाह की तौफीक है, एकदम मैं कवर कर ले रहा हूँ, आपको जाहिर सी बात है टाइम लगेगा, सब अल्लाह की मदद से है, कोई कुछ नहीं कर सकता। फअरसल आहदन, अब देखिए आप उर्सिलो भी पढ़ सकते थे, उर्सिलो अगर पढ़ेंगे तो मैं भेजता हूँ किसी को, भाई मैं का कहाँ से जिक्र आ गया, यहाँ तो अल्लाह के रसूल का और उनकी बेटी का तज़किरा चल रहा है, तो दोनों गायब हैं, तो दोनों गायब ही पढ़ा जाएगा। अरसला तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी को भेजा, क्या भेजा, युकरिउ सलामा, के अल्लाह के रसूल सलाम कहलवा रहे हैं बेटी को। वयकूल और कह रहे हैं, इन्ना लिल्लाहि मा अखद व लहू मा आता व कुल्लु शैइन इंदहू बि अजल मुसम्मा फलतस्बिर व तहतसिब। यह है गम की दुआ, रोने के वक्त की दुआ है यह। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासा दुनिया से जा रहा है, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आप इस्तिकामत और सब्र देखिए कि फरमा रहे हैं ठीक है कोई बात नहीं, ये नहीं है कि आखिरी टाइम है मुझे देखना जरूरी है, अरे कह दो इन्ना लिल्लाहि मा अखद वलहु मा आता वकुल शैइन इंदहू बिअजल मुसम्मा, अल्लाह की मिल्कियत है वो जो उसने अखजा ले लिया, अखजा के माने लेना। वलहु मा आता, और अल्लाह ही को इख्तियार है, मा अल्लाह ही की मिल्कियत है, मा वो चीज, आता जो उसने दिया। तो लाम यहाँ पर तमलीक के लिए है, पहले बात आ चुकी है कि लाम तकरीबन 10 माना के लिए इस्तेमाल होता है, तो यहाँ पर लाम तमलीक के लिए है कि अल्लाह की मिल्कियत है, माँ वो चीज़ जो उसने लिया। क्या मतलब, यहाँ से मुराद बेटा है ना, मिनल इब्न, मिसाल के तौर पर कि बेटा जो ले रहे हैं जिसका इंतकाल हो रहा है वो अल्लाह ही का तो है, अखजा जो उसने ले लिया यानी जिसका इंतकाल हो गया मान लीजिए। वलहू और उसी की मिल्कियत है, माँ वो चीज़, आता जो अल्लाह ने दिया, मिनल इब्न के बजाय हर चीज़ ही, जो भी अल्लाह ने लिया वो भी अल्लाह का है और जो दिया वो भी अल्लाह का है, अगरचे हम उसका इस्तेमाल कर रहे हों। वकुल्ल शैइन और हर चीज़ अल्लाह के नज़दीक, बि अजल मुसम्मा, एक मुतय्यन वक्त पर है। यह बहुत तसल्ली की हदीस है, जिनके मसाइल अटके हुए रहते हैं और जिनके इरादे पूरे नहीं हो पाते और जिनकी तमन्नाएं और पढ़ाई की या दूसरी चीज़ें पूरी नहीं होती, तो ये समझ ले, वकुल शैइन इंदहू बि अजल मुसम्मा, हर चीज़ अल्लाह के नज़दीक, बि अजल, अजल कहते हैं एक मुतय्यन वक्त को, एक मुतय्यन वक्त है, मुसम्मा जो कि जिसका नाम लिखा हुआ है, मुसम्मा भी मुअय्यन को कहते हैं, तो हर चीज़ अल्लाह के नज़दीक एक मुतय्यन वक्त में है।
अभी बतलाता हूँ, मैं इसको कुल्ला पढ़ रहा हूँ मंसूब, क्यों? इसलिए कि इन्ना के साथ आ रहा है सब, इन्ना का इसमें माखजा इसी पर मातूफ है कुल्ला शहीन, तो कुल्ला शहीन मातूफ है इन्ना के इस्म पर, तो आप इसको कुल्ला शहीन भी पढ़ सकते हैं, और ये भी जायज़ है आप कुल्लू शहीन पढ़ें, ये भी जायज़ है इन्ना के अंदर कि आप इसको बस मुब्तदा बना दे सीधा, वकुल्लू शहीन भी वकुल्ला शहीन भी। इंदहू अल्लाह के नज़दीक, बे अजल, ये बा किसी न किसी से मुतालिक होगा, जाहिर सी बात है हर चीज अल्लाह के नज़दीक क्या है, अल्लाह के नज़दीक लिखी हुई है, तो आप ये इसका निकालेंगे महजूफ मकतूबुन, हर चीज अल्लाह के यहाँ लिखी हुई है, बे अजली मुसम्मा, एक मुतायन वक्त में, उसी टाइम होती है वो, अगर बेटी का बेटे का इंतकाल हो रहा है तो टाइम से पहले नहीं हुआ, इस वजह से सब्र कीजिए, और अगर कोई काम नहीं हो रहा तो उसका भी वक्त आया नहीं, इस वजह से सब्र कीजिए, परेशान मत होइए। अजल मुतायन वक्त, अच्छा मुसम्मा उसकी सिर्फ ताकीद के लिए है, अजल तो कहते हैं मुतायन वक्त को, और मुसम्मा असल में इसमें मफूल है, सम्मा युसम्मी तस्मियतन बाबे तफील से किसी का नाम लेना, नाम लेने के लिए भी इस्तेमाल होता है, नाम रखने के लिए भी इस्तेमाल होता है, सम्मई तो इबनी मोहम्मदा, मैंने अपने बेटे का नाम मोहम्मद रखा, और ये मुतायन करने के लिए भी इस्तेमाल होता है, तो मुसम्मा ये मुतायन के माना में भी है, और यहाँ पर तो जाहिर सी बात है मुतायन ही के माना में होगा, क्योंकि यहाँ उस मुद्दत का नाम तो रखा नहीं जा रहा है, तो हर चीज अल्लाह के नज़दीक एक मुतायन वक्त में लिखी हुई है, मुसम्मन मुसम्मन पढ़ा जाएगा, असल तो है मुसम्मा, मैंने पहले भी बतलाया था जब किसी के आखिर में अलिफ हो तो उस पर तनवीन के साथ पढ़ते हैं मुसम्मन, बि अजली मुसम्मन, हकीकत में तो ये मजरूर है क्योंकि अजल मौसूफ है, मुसम्मन सिफत है, तो इसके ऊपर मुसम्मयिन होना चाहिए था, मुसम्मयिन, लेकिन इसका आपको करके दिखा देता हूँ, असल है ये मुसर्रफुन मुसम्मयुन, मुसम्मयुन, सम्मा युसम्मी तस्मियतन फ़ोगो मुसम्मिन वसुम्य युसम्मा तस्मियतन फ़ोगो मुसम्मन मुसम्मयुन मुसर्रफुन के वजन पर है, उसके बाद यहाँ पर पेश मुश्किल गिरा दिया, क्या हो गया मुसम्मयिन, फिर या और नून दो साकिन जमा हो गए, या को गिरा दिया, क्या हो गया मुसम्मन, और नून लिख दो चाहे तनवीन लिख दो, बात एक ही है, तो हम तनवीन लिख देते हैं मुसम्मन, लेकिन हकीकत में यहाँ पर अलिफ के साथ लिखा जाता है ना, जब तनवीन आहदन, जब तनवीन आप लगाते हैं अलिफ लगाते हैं ना आखिर में, तो इसी तरीके से यहाँ पर अलिफ आएगा मुसम्मन, लेकिन हदीस में तो लिखा हुआ है या, तो उसका जवाब यह है कि चौथे नंबर पर जो अलिफ होता है वो या की शक्ल में लिखा जाता है जो कि बदला हुआ हो, तो यहाँ पर तो हकीकत में वो या है ना, इस वजह से ये अलिफ या ही की शक्ल में लिखा जाएगा, मुसम्मन हो गया, इस तरीके से चल फिर कर ये मुसम्मन बना, आप ज्यादा ना परेशान हो, इसका मैं सीधा सा बतला रहा हूँ, अगर आखिर में अलिफ आए तो जब आप उस पर तनवीन पढ़ेंगे तो जबर ही की तनवीन पढ़ेंगे मुसम्मन, तीनों हालतों में इसका इराब तकदीरी होगा, चाहे मरफू हो मनसूब हो मजरूर हो, फल तस्बिर चाहिए कि वो सबर करे, लाम अमर है ली तस्बिर, लेकिन फा के साथ जब मिलेगा तो साकिन हो जाएगा, फल तस्बिर चाहिए कि वो सबर करे, तस्बिर मोनस है ये, क्योंकि ये बेटी है ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो इस वजह से मोनस इस्तेमाल हुआ, सबर यस्बिरु फल तस्बिर चाहिए कि बेटी सबर करे, वल तहतसिब, और ये गायब है क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके हाथ कहलवा कर भेज रहे हैं, कौन है वो हदीस में उसका जिक्र नहीं आया, तो ये कहलवा कर भेज रहे हैं डायरेक्ट आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनसे बात नहीं कर रहे हैं, वल तहतसिब लाम अमर है वली तहतसिब, लेकिन वाव के मिलने की वजह से मजजूम, वल तहतसिब इहतसब यहतसिबु यहतसिबु यहतसिबानी यहतसिबुना तहतसिबु,
सवाब की उम्मीद रखना, और चाहिए कि ये सवाब की उम्मीद रखें। बस यहीं तक मुझे हल करनी है, और बाकी आइंदा आप हल करना, इसको मुकम्मल कर लेना कल। तो ये सबक भी हो गया और पिछला भी, और ये जुमला याद कर लें हर मुसीबत के लिए, इन्ना लिल्लाहि मा अखद वलहु मा आता वकुल्ल शैइन इंदहु बिअजलिन मुसम्मा फलतस्बिर वलतहतसिब। سبحان الله بحمده سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله